छाती में कफ जम गया है, खांसी नहीं रुक रही है, गले में बलगम अटका है। आज पक्का इलाज जानिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल माँ की रसोई टिप्स में। आज मैं आपको बताऊंगी कुछ घरेलू हेल्थ टिप्स। यह भी बताऊंगी को आपको कौन से 5 घरेलू नुस्खे जो शुरू करते हैं बिना समय बर्बाद किए। तो नुस्खा नंबर 1, अदरक और शहद मिलाकर खाएं दिन में 2 बार। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। नुस्खा नंबर 2, कफ जल्दी ढीला हो जाएगा। रात को हल्दी वाला दूध पिएं, गरम गरम धीरे धीरे पिएं, छाती साफ होने लगेगी। नुस्खा नंबर 3, तुलसी, काली मिर्च काढ़ा दिन में 1 बार ज़रूर लें, खांसी जड़ से ख़त्म। नंबर 4 नुस्खा, भाप लेना बिल्कुल ज़रूरी है। अजवाइन डालकर भाप लें, जमा कफ बाहर निकलेगा। नुस्खा नंबर 5, नमक पानी के गरारे करें, सुबह शाम ज़रूर करें, गले को तुरंत आराम मिलेगा। और यहाँ मैं आपको थोड़ा एक्स्ट्रा टिप बताती हूँ। एक्स्ट्रा टिप्स में क्या है, ठंडी चीज़ों से दूर रहें।